तो ये दोनों गया है। डिस्क ब्रेक का ये क्या ये डिस्क ब्रेक का ये है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। तो आज मैं आया हूँ मैकेनिक में, जो मेरा बाइक बहुत ही आवाज़ कर रहे हैं और मैंने वॉश करवाया है चेन, फिर भी कट कर रहा है। अभी मैकेनिक में लेकर आया हूँ मैं उदयपुर में। इसका मेरे बाइक देख सकते हैं। तो आज देखता है कौन सा ख़राब है, चेन पॉकेट ख़राब या चेन ख़राब है, वो देखेंगे। तो क्या सीन होता है देखते हैं। तो ये देखो, मैंने जो क्लीन करवाया है ना, ये क्लिप थोड़ा सा देखिए तो तुम लोगों को पता चलेगा कैसे आवाज़ कर रहा है। तो अभी देखते हैं। अभी देखते हैं चेन वॉश कर रहा है, काट कर देखते। उसने बोला चेन वॉश करना पड़ेगा, तो फिर ये कट कर सॉल्व हो सकता है। लेकिन देखते हैं आज क्या होता है। बिल दे दिया है। यहाँ पे मेरा बाइक लग चुका है इस रूम में। तो अभी चेन मतलब ये चेंज करना पड़ेगा। तुम लोग को दिखाऊंगा कि क्या प्रॉब्लम है मेरा। मुझे चलाने में शर्म आता है ना, इसलिए फाइनली आज चेंज करने के लिए आया हूँ। ये है चेन, ये बहुत ही लूज हो गया है। तो अभी देखता है क्या सीन होता है। शोरूम में जाते समय वहाँ पे 6 लोग है, लेकिन वहाँ पे नहीं करवाया। वहाँ पर तो लेट होगा ना, इसलिए यहाँ पे आ गया लोकल में। शोरूम में तो बहुत लोग हैं, इसलिए। तो देखते हैं क्या सीन होता है। पीछे में छोटा सा नदी है, देख सकती है। खोल रही है अभी। फाइनली खुल चुका है, देख सकते हैं मेरा जो टायर। मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया मेरे बाइक में ध्यान देना चाहिए। मेरा बाइक अभी ये मतलब 2 साल होने वाले हैं और 2 मंथ बाकी है। 2 मंथ बाकी है, 2 मंथ आएगा तो 2 साल हो जाएगा कंप्लीट। ओनली ये चेंज करना पड़ेगा और स्पॉकेट सेट हाँ। अभी तो क्या सीन हुआ है, सेट मतलब स्पॉकेट भी चेंज करना पड़ेगा, चेन भी सेट करना पड़ेगा। ये है, देख सकते हैं 2319 है। वो बहुत महंगा है। चेन स्पॉकेट 200 का बहुत महंगा है भाई साहब। पैसा ये स्पॉकेट, नया स्पॉकेट देख सकते हैं। ये है चेन, बहुत महंगा है। पुराना
सीन क्या है, ये पूरा ख़राब हो चुका बोला, ये चेंज करना पड़ेगा बोला। ये मुझे पता नहीं क्या चीज़ है। तो ये दोनों गया है, डिस्क ब्रेक का ये क्या, ये डिस्क ब्रेक का ये है, तो ना ये नया लगवाना पड़ेगा। और 260 आता है ये, तो अभी लगा देते हैं। अच्छा होना चाहिए भाई। तो यहाँ पे है और नया NS 200, वो भी ब्रेक शूज खराब हुआ है, चुका है। तो फाइनली ऑलमोस्ट हो चुका है मेरा बाइक जो है। चेंज पॉकेट तो हो गया है, लगा लिया है, लेकिन वो डिस्क ब्रेक पीछे का है ना, वो पूरा गया है वो, तो वो अभी लगाना है। वो लगाते काम कंप्लीट आज होगा बाइक का। तो देखते क्या सीन होता है, फिर कट करेगा तो पता नहीं कौन सा प्रॉब्लम होगा। फाइनली मेरा हो चुका है चेंज पॉकेट यहाँ पे। तो यहाँ पे नहीं लगाया, वो देखना पड़ेगा, यहाँ पर नहीं लगाया। तो देख सकते हैं यहाँ पे लगाना भूल गया है, वो कवर वाला, चेंज कवर वाला। तो अभी ले रही है। तो आज लगभग मेरे को 300-3000 जैसा लगा, आज खर्चा हुआ है मेरे बाइक में। बहुत ही मतलब महंगा है, 200 का चेन बहुत महंगा है। आपको लगा रही है, अभी आ रही है इधर, बोल गया है ना, मैंने बोला था। तो देखते हैं चलाने में कैसा है अभी, कैसा मतलब स्मूथ हो गया है नहीं, वो देखते हैं। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। तो नया ब्लॉग में इंतज़ार करो, हम जल्दी प्लान कर रही है जम्पू हिल का। तो देखते मेरा बाइक भी ठीक हो गया, तो डन हो गया अभी। तो वीडियो यहाँ पे ख़त्म कर लेते, तो नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं।